नमस्कार दोस्तों, कृष्णा ड्रग एजेंसी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एस्कोरिल डी प्लस जूनियर कफ सिरप के बारे में फुल रिव्यू करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और स्किप नहीं कीजिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एस्कोरिल डी जूनियर कफ सिरप ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। इसका कीमत 60 ml का 82 रुपया है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका कंपोजिशन। तो दोस्तों, इसका कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन HBr, फिनाइलफेरन HCl और क्लोरफेनिरामाइन मिलेट सिरप। इसका उपयोग बच्चों के सूखी खांसी, अस्थमा, नाक से पानी आना, छींक आना, इसमें हम इसका उपयोग करते हैं। यह दवा आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। चलिए जानते हैं इसका डोज। तो दोस्तों, जब बच्चा 2 साल का हो तो 2.5 ml खाने के बाद दिन में 3 टाइम दे सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। और जब बच्चा 3 या 4 साल से बड़ा हो तो 5 ml दिया जाता है, सुबह, दोपहर और शाम में। चलिए दोस्तों, जानते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट। तो दोस्तों, इस दवा को पिलाने से अगर बच्चा में नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक दिख रहे हो तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर का सलाह ज़रूर लें। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।